Then prove that one upon B plus C, comma, one upon C plus A, comma, one upon A plus B. Can you make it fast? B square, B square, C square are making, then you have to prove one upon B plus C, one upon C plus A, and one upon A plus B are making.
अगर तो डिनोमिनेटर में एडिशन ऑफ दो टर्म दिया जाए कमिंग minus a plus c divided by b plus c.
divided by c plus a. Now take c plus a. Twice of middle term, comes to addition of these two numbers, as these three numbers are in. Metric color. Color copy, it's got better to be.
question. Next question. Both are the pretty simple question. तो क्वेश्चन लिखते हैं गिवन गिवन ए वन ए टू अप टू ए एन ए वन ए टू ए थ्री अप टू ए एन आर एन ए बी ए वन ए टू ए थ्री एंड डैश ए एन दिस then prove that 1 upon a1 an plus 1 upon a2 an minus 1 plus 1 upon ab an minus 2 plus dash 1 upon an a1 2 upon a1 plus an in bracket 1 upon a1 plus 1 upon a2 plus maximum 1 upon a2. Question AB. A1, a2, a3 up to an r and ab. Then you have to prove 1 upon a1 into an plus a1, a2, a3.
चाहिए मुझे, मैं ऊपर वाली सीरीज कैसे लिख सकता हूँ देखना। Thank you.
and AB. AB and AB. Of which small a is the first term. Small a is the first term. ऐसे मत लिखना, ऐसे में ये इसमें लिखना, इसमें कितने लिखा होगा? नहीं लिखा। Small a, लिखा small a, लिखा है S, किसी ने लिखा? Small a इसमें first term लिखा है, अच्छी बात है, comma, if sum of ये तो सम समझ में आता था अब मैं बोलूंगा सम ऑफ द फर्स्ट थ्री टर्म्स तो वैसे तो कुछ थ्री टर्म्स ऐसी हुई इफ सम ऑफ द फर्स्ट पी टर्म्स इज इक्वल टू जीरो इफ सम ऑफ फर्स्ट पी टर्म्स इज इक्वल टू जीरो देन फाइंड द सम ऑफ नहीं नहीं देन शो दैट द सम ऑफ नेक्स्ट क्यू टर्म्स Then show that the sum of next q, b के बाद next q terms is minus a q into p plus q divided by p minus 1. Sum of next q terms. First p terms का sum zero है, उसने कुछ निकालने को बोला sum of next q terms. First term of the series is A, small a.
बैठक था लाइक ऑलमोस्ट एनी तो उसने क्या बोला सम ऑफ फर्स्ट फीट हेलो एवरीवन A1, A2 and so on, let's say, A B plus 1 and so on. Up, इतने सारे terms, Q terms हैं x के लिए. तो this will be A of B plus B. B terms next Q terms. Total number of terms will be B plus B. इसका addition is zero. ठीक है, ठीक है. Answer आ गया. देखो पहले तो सब सिंपल इक्वेशन फर्स्ट सम ऑफ फर्स्ट थीटा 0 इज इक्वल टू p / 2 * 2a + p - 1 * b ठीक है ये पहली इक्वेशन अब इस सीरीज के लिए फर्स्ट टर्म इज p + 1 टर्म ऑफ द सीरीज तो इस सीरीज के लिए मैंने पहले tn वाला फॉर्मूला लगाया tn is equal to a plus n minus 1 into d. Already, ये length होगा, it's better to control the power. Pn will be a plus n minus 1 into d. N मतलब p plus 1 into d of the series. वो निकाल क्यों ना? Because मुझे इस series के लिए जब तक power लगाऊंगा ना sum का sum of next few term. उसके लिए मैं लगाऊंगा q by 2 into इधर आएगा 2 a p plus 1 basically. This is twice of first term of the new series. Minus 1 into common. This is the result that I need. So definitely I have to put a p plus 1. So either say a p plus 1 is equal to n degree p plus 1 a plus p plus 1 minus 1 p d. Calculate d from here, put it here, and also here. But also thoda aur smart kaise solve kar sakte ho. Chalo, this is help. ठीक है कैंडी में अब कर लो इसके बाद अब इससे बेटर अप्रोच ठीक है अब तुमने नेक्स्ट नेक्स्ट मेथड अब मैंने बोला इतने टर्म का सम जीरो है इतने टर्म का सम निकालना है तो इंस्टेड ऑफ दैट कैन आई से डायरेक्टली इस सम ऑफ p plus q टर्म तो बेसिकली इक्वल टू सम ऑफ q टर्म ओनली नेक्स्ट टर्म है तो इंस्टेड ऑफ दिस आई कैलकुलेट दिस द रीजन इज फर्स्ट टर्म इज ए ओनली तो मुझे ये इसका बच जाएगा तो डायरेक्टली आई कैन से s क्यू विल बी s ऑफ p plus 2 सिंस द एडिशन ऑफ फर्स्ट p टर्म इज 0 एंड दिस कैन बी कैलकुलेटेड एज p plus q by 2 n by 2 into 2a plus p plus q minus 1 into that's it this is much easier and easier all the और भी इफेक्ट ऐसा कर सकते हो थोड़ा और सिंपलीफाई करिए इंस्टेड ऑफ पुटिंग डी हियर डायरेक्टली ये वाला वैल्यू फाइंड कर देते हो ना क्या करेंगे हम इसको थोड़ा स्मार्ट ये अगर करोगे तो इट विल बी पी प्लस क्यू बाय टू अगले इस तरह आंसर आ जाएगा इसको लिखिए टू वे प्लस पी माइनस वन इंटू डी को एक्स आते हैं इसके साथ सो दैट आई कैन यूज दिस इज जीरो ऐसे लिख लिया पी प्लस सॉरी पी माइनस वन इंटू डी और प्लस क्यू डी ऐसे लिख लिया ग्रेट द रीजन इज अगर तुमने डी उठा के निकाला तो मैं डायरेक्टली बोलूँ ये टर्म करता हूँ जब डालना पड़ता है ये डी का ठीक है तो उससे इजी है आगे दिस इज बेटर देन बट ये भी ठीक है आना चाहिए मेथड सबसे छोटा जो होता है वो अच्छा भी होता है अच्छा मेथड कौन सा होता है इससे हमारा आंसर है
the standard portion. Okay, if sum of, if sum of S even, if sum of first four terms of a decreasing AP, decreasing means common difference is negative. Terms negative is, doesn't mean the GP is decreasing. GP decreasing means घट रही है अब घटेगी कब मैं हर एक टर्म में कुछ नेगेटिव नंबर ऐड करूंगा दैट इज कॉमन डिफरेंस इज नेगेटिव टर्म्स नेगेटिव होना जरूरी नहीं है ठीक है 864 दिस इज द जीपी एपी सॉरी मैं जीपी बोल रहा हूं दिस इज द एपी कॉमन डिफरेंस नेगेटिव दिस इज अगेन एपी विद द कॉमन डिफरेंस पॉजिटिव Just about it, which is negative. Terms negative and negative, common difference positive. Terms positive and negative, common difference negative. Common difference, terms are relative. Common difference go. Ghat raha hai ya bad raha hai. Okay, next thali go. The sum of first four terms of a decreasing AP. AP bola hai, theek hai na? In bracket likho, with rational terms. With rational terms, bracket close. Is 24. The sum of first four terms of a decreasing AP is 24. Char terms ka sum 24 hai. And their product is 945. 945. Then find the numbers. AP mein jo numbers hai na wo nikal.
Answer is correct. 9753. Even number of terms existing in the city, I will be figuring out E minus D and E plus D. But even if you have the common differences, two D, you know. In the two D, it's a bad one, it's a one, it's a three. A bunch of E plus D, the difference, yeah. If you note that, you have to tell the goal, goal. Foundation, you have to study. Questions, you have to ask, this is. Okay, foundation, you have to go back, you have to study. This one, the concentration, now, last one, you have to. In the main, you have to. Addition. Four A, but 24 A six. A unit six, why you multiply this? Multiply, is that a char multiply law? A square minus nine D square. Or you can write A square minus D square is equal to 945. Just put the value of A here, is that D square the quadratic? So D square की वैल्यू आएगी, दो, एक पॉजिटिव एंड नेगेटिव, अब D square नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो वो रिजेक्ट हो गया, तो जो पॉजिटिव आएगा, D square, फिर वो अंडर रूट देने से प्लस माइनस होगा. ठीक है ना? अब उसने ऑलरेडी बोल रखा है कि डिक्रीजिंग जीपीए, तो D should be negative. क्या हुआ? जैसे इसकी A वैल्यू है वो, D square is equal to one आती है ना? तो D is equal to plus minus one, but since मैंने जो A भी माना. उसके हिसाब से D should be negative, because the AP should be decreasing, तो already mentioned है. Over. Sorry, minus one, negative. बहुत से लोग ऐसे कर सकते हैं. गड़बड़? गड़बड़ नहीं मतलब, वो उल्टा assume कर लेते हैं, A plus 3D, A plus 2D. मतलब. तो इसमें जो D आया, that should be positive. आप बोलेंगे सर, positive में क्या negative है, फर्क कौन पड़ता? कि पढ़ना है. उल्टी सीधी.
मत पूछा, इस टाइप का मुझे थोड़ा इजी लेवल दे रहा हूँ, उससे थोड़ा अच्छा लेवल पूछता हूँ। दो सीरीज लिखो, 2, 5, 8, 11, 14, 2, 5, 8, 11, 14 एंड देन टच, इट इज गोइंग टिल 59, दिस इज 81, 59 इज द लास्ट टर्म ऑफ दिस AB एंड नेक्स्ट AB इज 2, 7, 12, 2, 7, 12 एंड सो ऑन एंड इट इज गोइंग टिल 497, इट इज अनदर AB. We have to find the number of common terms between these two APs. We have to find the number of common terms between these two APs. Thank you.
काफी कमाई करा था. इजी है, द रीजन इज ऑलरेडी वेरी कॉमन टर्म दिख रहे हैं, थोड़ा इसको अच्छा बनाया है ना. तो अभी तो आंसर पता है. नेक्स्ट टाइम को नहीं, बट अभी मैं दूसरा क्वेश्चन ले लूंगा, पुख्ता ले लेंगे. बट तो मैं एक मतलब इस पहले भी इसका डिस्कशन कर लेते हैं, टू हटा देंगे. तो पहले एक का कॉमन डिफरेंस d minus 3, दूसरे एक का कॉमन डिफरेंस 5. तो जो इनके कॉमन टर्म्स होंगे, तो ना स्टेटमेंट सुनना, उसके बाद बताना क्यों. द कॉमन टर्म्स बिटवीन दीज टू टर्म्स विद बिटवीन दीज टू एबीज विल आल्सो बी एन एबी विद अ कॉमन डिफरेंस एज एलसीएम ऑफ दीज टू d1 d2. व्हाई दोबारा एक बार क्या बोला, इन दोनों का जो कॉमन टर्म्स होंगे, जो कॉमन टर्म्स आए 4 5 जो भी है, दे दो विल बी एबी, एक नया एबी होगा, उसका जो कॉमन डिफरेंस होगा दैट विल बी द कॉमन डिफरेंस ऑफ AP1 एंड AP2 का कॉमन डिफरेंस. मतलब इन दोनों के कॉमन डिफरेंस का एलसीएम. तो एलसीएम ऑफ 3 एंड 5 इज 15. तो 15 जो AP बनेगा वो 15 से मतलब 15 का जो कॉमन डिफरेंस होगा, पहला कॉमन टर्म तो दिख रहा है 2, डेफिनेटली नेक्स्ट टर्म विल बी 17. तो दिख भी रहा 14 के बाद इसका 17 आएगा, 3 8 करके 12 के बाद इसका 8 करके 17 आएगा. तो दिख रहा है क्लियर. फिर फिर से 59 करूंगा, फिर 59 करूंगा. तो ये तो मैं मैनुअली कर सकता हूं, रीजन इज क्वांटिटी स्मॉल दे रखी है. बट अगर मान लो क्या बोलते हैं, नंबर बहुत बड़ा दिया होगा, लेट्स से 59 के जगह सपोज 500 या कुछ और दिया हो, तब हम क्या प्रोसीड कैसे प्रोसीड करते हैं. तो हम देखते हैं कि वो 59 तो टर्म है, आप क्या करते हो, कौन बताए. मैंने बोला एक मिनट के लिए, ये मैं लेट्स से इसको भी मैं लेट्स से फोर उसको एक्चुअली तो मैंने फिल को फोर थी ना, तो 600 ले ऐसे ही लिया मैंने, ठीक है ना. 617 आएगा कि नहीं आएगा इसके टर्म. Thank you.
497 जो है वो कौन से नंबर का टर्म है? लेट्स कैलकुलेट फर्स्ट. 497 इवन a plus n minus 1 equals 5. 100. बस बिल्कुल कंफ्यूज हो जाता है. दो बार बोल रहा है 100 आया. चलो मैंने मान लिया 100 आया. ठीक है, आप सुनना ध्यान से. आप क्या करोगे? इसकी जरूरत है? इसकी जरूरत नहीं है. क्यों नहीं है? ये टूल है. आप मुझे बताएं कि जो नेक्स्ट एपी है, जो हमारा कॉमन जो रिजल्टेड एपी से जरूरत है, वो कॉमन डिफरेंस सुप्रीम का है. तो मैं ये देख लूंगा कि 497 तो उस सीरीज में कहां स्टैंड करता है. मैं ये नहीं कहूंगा कि 497 विल बी अ पार्ट ऑफ दैट सीरीज. नहीं, ऐसा नहीं है. बस 497 के जस्ट पहले वाला नंबर लूंगा उस सीरीज. तो मैं इक्वल तो इसी से करूंगा. अच्छा, मैं तो नहीं देखूंगा. मतलब कहने का मेरा मतलब 497 मैं इधर जो कॉमन डिफरेंस है ना वो 5 नहीं रखूंगा, 15 रखूंगा. फिर मैं एम निकालूंगा. अगर उस रिजल्टेड एपी में अगर वो टर्म आ रहा हो तो एन इंटीजर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं. अदरवाइज फ्रैक्शन आएगा. फ्रैक्शन आया तो 7 पॉइंट समथिंग आया तो 7 तक का लेंगे. 8 वाला टर्म इससे 497 से बड़ा हो जाएगा. क्लियर हुआ? तो हाउ टू प्रोसीड, जैसे मान लो ये इक्वेशन हम सॉल्व कर, तो एन से AP1 and AP2. Let's say LCM of D1, D2.
D1 is पहली AP का common difference, D2 is दूसरी AP का common difference. तो resulting जो series है, that will also be an AP with a common difference is LCM of AP1 and AP2. इस particular case में क्या हो गया? 3 और 5 का LCM is 15. You know? उसके बाद अपना क्या किया? अपना जो series में कम terms है, उसके कारण उसकी help से निकाला कि हमारा जो resulting series होगी, उसमें कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं. हमें ये नहीं देना कि सेकंड एपी में कितने टर्म्स हैं, उससे मतलब नहीं है हमें. तो नंबर ऑफ टर्म्स हमें किसमें निकालने हैं? कॉमन टर्म्स निकालने, नंबर ऑफ कॉमन टर्म्स. तो हमें कॉमन टर्म्स एपी बना रहा है, उस कॉमन टर्म्स की एपी में कितने नंबर हैं वो निकालना है ना. तो इसका आंसर 32 होगा. 32 कॉमन टर्म्स का कर लें, 33 कॉमन टर्म्स का कर लें. हां 34. तब थोड़ा और टास्क बढ़ गया. चलो एक काम करता हूँ ना, अभी तो खैर तुम्हें पता है, तो कुछ कुछ और चीजें भी चेंज कर देते हैं इसमें ना, एक नया क्वेश्चन बना लेते हैं, ठीक है ना. ये तो बुक को एपी वाली शीट लाया है शायद, इसमें है एक आदमी को जहाँ तक याद है, जो ये तो प्रीवियस ईयर बैक में होगा. चलो मैथ कल ही पढ़ेंगे, इसका ज्योमेट्रिक स्टार्ट करेंगे. ओके जस्ट वेट, तुम लोग पढ़ो, जब तक पढ़ो डोंट वेस्ट योर टाइम. आई जस्ट सी कि अगर है उस टाइप का क्वेश्चन तो एक सेकंड जस्ट अ मोमेंट, होल्ड ऑन. Last term minus first term by the common difference, because if first term starts later, तो first term difference लेना, वो तो luckily क्या हुआ, भी first term हमारा बहुत छोटा है, तो last term minus first term divided by common difference is coming 33 point something only, luckily. Getting it? You are dividing just last term with the common difference, and you are saying that as an kind of. You are getting it? The first term का भी contribution होगा ना? If suppose second series starts later on, then your answer will be totally wrong ना? So we will go by method ना कि general term निकालते कैसे हैं? Getting it? Sure. Yes. वाला क्वेश्चन अभी नहीं है इसमें, लास्ट दो तीन बार आया हुआ है वो. अब इसी क्वेश्चन को बना लेते हैं, तो एक काम करते हैं. हेलो लुक एट इट, अब इसी क्वेश्चन को अपन बना लेते हैं, क्योंकि वो क्वेश्चन दिख तो रहा नहीं. तो लेट्स से
ऐसा सिनेरियो क्योंकि उसमें थोड़ा सा मैनुअली करना पड़ेगा था अपने का लेट्स से Thank you.
ये थोड़ा कॉमन फंक्शन है, मैथ इज मैथमेटिकल, इसको मैथमेटिकल क्यों करवा,